कबूतरी टोनी चिड़िया के पास पैसे लेकर पहुंच जाती है। ये लो टोनी, इसमें कुछ पैसे हैं जिससे तुम अपना ढाबा खोल सकती हो। धन्यवाद कबूतरी बहन, मैं जल्द ही तुम्हारे पैसे वापस कर दूंगी। दोस्तों, किस प्रकार टोनी चिड़िया अपना ढाबा खोलकर पैसे कमाती है, इसका नेक्स्ट पार्ट देखने के लिए हमारे वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें ताकि इसी प्रकार का वीडियो हम आप तक भेज सकें। धन्यवाद।